हाय गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब ठीक हैं दोस्तों। तो आज मैं फिर आपके सामने एक और नई वीडियो के साथ एक नए टॉपिक के साथ हाजिर हूं। और दोस्तों, आज की जो वीडियो है वो उन लोगों के लिए है जिन लोगों की जो है हड्डियों में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है या हड्डियां चटकने की आवाज़ें आती हैं। जो है आपके शरीर के हर एक ऑर्गन, हर एक जॉइंट हैं, आपके शरीर के जोड़ हैं, उनमें से जो है आपको कट-कट की आवाज़ें आती है, चट-चट की आवाज़ें आती हैं या कटकने की आवाज़ें आती है। तो ये क्यों होती है और इसके होने का क्या कारण है, और हमें जो है कौन-कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए दोस्तों, जिससे जो है हमारी ये समस्या कम हो जाए या ख़त्म हो जाए। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। साथ में बेल आइकन है, उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच जाए। दोस्तों, आपने देखा होगा कि बहुत सारे जो लोग होते हैं वो हड्डियों को लेके मोस्टली जो है दर्द का बताते हैं कि हमारी हड्डियों में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है या कट-कट की आवाज़ें आती है। तो दोस्तों, अगर इस तरह की आवाज़ें आपको आ रही हैं तो ये गठिया होने का भी एक संकेत हो सकता है। घुटनों के जोड़ों में जो मौजूद होता है हमारा जो कार्टिलेजेस होते हैं ना, जो कार्टिलेज होते हैं वो धीरे-धीरे ख़त्म होते जाते हैं। इसकी वजह से ही हमारे घुटनों के अंदर जो है दर्द या घुटनों के अंदर आवाज़ें आनी स्टार्ट हो जाती है, या फिर घुटने में कोई चोट लग गई हो दोस्तों, तब भी ये जो है समस्या देखी जाती है। इसकी वजह से भी जो है हमारे कार्टिलेज में जो है बबल्स बनने स्टार्ट हो जाते हैं, या कार्टिलेज के अंदर जो है दर्द होना स्टार्ट हो जाता है जॉइंट्स के अंदर, या फिर क्रिस्टल फॉर्म अगर आपके किसी जॉइंट में बनने लग जाते हैं, क्रिस्टल बनने लग जाते हैं, तब भी जो है ये समस्या देखी जाती है। और जो है दोस्तों, अगर आपके जॉइंट्स के अंदर ये समस्या हो रही है तो आपको किस तरह से दूर करनी है ये समस्या। तो इस समस्या को पहले तो दोस्तों ये भी बात होती है कि एयर बबल्स भी अगर आपके जॉइंट्स के अंदर बन रहे हैं तब भी जो है आपको ये आवाज़ आनी महसूस होती है, या चलते फिरते टाइम अगर आपको दर्द हो रहा है, दिक्कत हो रही है, ज़्यादा आपसे चलना फिरना बंद नहीं हो पा रहा है, तो आपको जो है डॉक्टर से ज़रूर सलाह कर लेनी चाहिए दोस्तों। अगर आपको जो है उठने बैठने में कोई दिक्कत नहीं हो रही है, चलने फिरने में कोई दिक्कत नहीं हो रही है, और जो है वैसे ही आपको आवाज़ जो है महसूस हो रही है, तो ये जो है एक एयर बबल्स आपके जो बोन्स हैं उनके बीच में होने लग गए हैं। एयर बबल्स जो है वो इकट्ठे हो रहे हैं, इसकी वजह से भी हो रहे हैं, या वो फूटने लग जाते हैं हड्डियों के अंदर, इस वजह से ये आवाज़ आती है और हड्डियों में हवा सी भर जाती है, उसी को जो है एयर बबल्स बोला जाता है। तो वो जो है भरने लग जाती है, जिसकी वजह से ये जब फूटते हैं तब ये आवाज़ें आनी स्टार्ट हो जाती है। तो दोस्तों, मैं आपको बताती हूँ कि आपने जो है अगर इस तरह की समस्या आपको हो रही है तो आपको अपने खाने में क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, किस तरह की डाइट आपको लेनी चाहिए। पहली बात है दोस्तों कि दूध आपको पीना है, दूध जो है हल्दी वाला दूध आपने लेना है। और दूसरी चीज़ है कि अगर आप गुड़ और चने को एक साथ खा सकते हैं तो वो भी आपने खाना है, वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपकी हड्डियों के अंदर जो है चटकने की आवाज़ आ रही है तो आपको जो है गुड़ और चने का ज़रूर सेवन करना है दोस्तों। इससे आपकी हड्डियों की हर तरह की प्रॉब्लम जो है ख़त्म होगी। अगर आपको शरीर के अंदर ब्लड की कमी है वो भी पूरी हो जाएगी। और जो है दोस्तों, ड्राई फ्रूट खाएँ। ड्राई फ्रूट के अंदर आप बादाम और अखरोट का ज़्यादा यूज़ करें दोस्तों। बादाम में जो है पोटाशियम होता है, और जो हमारे क्या करता है, यूरिन के रास्ते हमारे कैल्शियम को कम करने से रोकता है, क्योंकि यूरिन के रास्ते जो है हमारी कैल्शियम अगर लॉस हो रही है तब भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। तो आपने जो है बादाम का ज़रूर सेवन करना है। बादाम जो है ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट भूमिका निभाता है हमारे शरीर के अंदर इस तरह की प्रॉब्लम को रोकने के लिए। दूसरी चीज़ है अखरोट। अखरोट के अंदर दोस्तों ओमेगा 3 होता है, और जो है इसके अंदर फैटी एसिड होता है, ओमेगा 3 फैटी एसिड, जो हड्डियों में जो है हड्डियों को डैमेज होने से रोकता है, और हड्डियों को जो है अच्छे से मेंटेन करके रखता है, हड्डियों की प्रोग्रेस को बढ़ाता है, हड्डियों को जो है अपनी प्रक्रिया करने के लिए बढ़ावा देता है कि आप अपना काम करते रहिए। इसके लिए भी आप जो है अखरोट को भी अपने डाइट में ज़रूर शामिल करें। और है दोस्तों, नियमित एक्सरसाइज बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपको जो है चलते फिरते टाइम भी आपको खिंचाव होता है, दौड़ने में दिक्कत आ रही है, मसल्स पेन हो रहा है, तो और जो है तब भी जो है आपको हड्डियों में कट कट चटकने की आवाज़ें जो है वो आनी नॉर्मल होती हैं। इन चीज़ों का आपने ध्यान रखना है दोस्तों। और जो है अगर आप जो है
इस तरह की समस्या से बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गए हैं, तो आपने थोड़ी-थोड़ी एक्सरसाइज़ करनी है, ज़्यादा एक्सरसाइज़ नहीं करनी है, इस बात का भी आपने ध्यान रखना है। इससे जो है आपकी डेंसिटी जो है वो लो हो सकती है, अगर आप एक्सेसिव एक्सरसाइज़ करते हैं तब भी जो है आपको दिक्कत हो सकती है। तो आपने जो है हल्की-फुल्की एक्सरसाइज़ करते रहना है, और जो है अगर आपको ज़्यादा दिक्कत लगती है दोस्तों, तो डॉक्टर से ज़रूर सलाह करनी है, पर्याप्त नींद लेनी है। ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा इफ़ेक्ट होता है दोस्तों कि हमारी नींद पूरी नहीं होती है, तब भी जो है हमारे शरीर के अंदर इस तरह की बोन से संबंधित प्रॉब्लमें होनी स्टार्ट हो जाती है। 8 घंटे की नींद जो है कम से कम आपने लेनी है, और अपनी डाइट को जो है आपने पूरा प्रॉपर तरीके से मेंटेन करके रखना है, जो आपको जो है अपने शरीर के अंदर जो है चुस्ती फुर्ती को प्रोवाइड करे। इस तरह की डाइट आपने लेनी है। विटामिन सी का आप यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि ब्रोकली होगी, पालक हो गया, संतरा हो गया, नींबू हो गया, ओमेगा 3 एसिड हो गई। इन सारी चीज़ों को आप अपनी डाइट में ज़रूर शामिल कर सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आपके जो एक्सेसिव बबल्स बन रहे हैं ना, आपकी अगर हड्डियों के अंदर जो है ये प्रॉब्लम हो रही है, तो आप इस प्रॉब्लम से बिल्कुल आराम से जो है आप इसमें निजात पा सकते हो। बहुत ही जल्दी आपको असर दिखना स्टार्ट हो जाता है। कई बार दोस्तों हमारा खान-पान इस तरह का होता है जो हमें जो है इस तरह की प्रॉब्लम कर देता है, तो आपने घबराना नहीं है, और हल्के-फुल्के आप एक्सरसाइज़ कर सकते हैं, और जो है दोस्तों आप अपने शरीर की मसाज भी कर सकते हैं। अगर आपकी हड्डियों के अंदर बहुत ज़्यादा आवाज़ें आ रही हैं, तो हल्की-फुल्की जो है आप मसाज भी कर सकते हैं। कोई भी तेल आपके पास है जो आपको सूट करता हो, जैसे कि आपको सरसों का तेल अच्छा लगता है तो आप सरसों के तेल से कर सकते हैं, कोकोनट ऑयल से कर सकते हैं। जो भी ऑयल जो है आपके पास अवेलेबल है, और जो ऑयल आपको सूट करता हो उस ऑयल का आप जो है हल्के-फुल्के हाथों से मसाज करें। और दूसरा, अगर दोस्तों आप रात के समय जो है मसाज करते हैं, तो आपने जो है एक काम और कर लेना है। अगर आप सरसों के तेल में मालिश कर रहे हो, तो आपने थोड़ी-सी हल्दी जो है सरसों के तेल में थोड़ा-सा गरम कर लेना है, उसको अच्छे से भून लेना है, मतलब थोड़ा-सा रोस्टेड हो जाए आपकी हल्दी उसके अंदर। उसके बाद आपने उस तेल की मालिश अपने शरीर में करनी है, और सुबह आपने जैसे आप नहा लेते हो तो वो कपड़ों पे नहीं चिपकता है, तो इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है। तो इस तरह का आप एक सूट बना लें जो आपने बस रात को ही मालिश करने के बाद ही पहनना है, तो उसमें एक ही सूट जो है आपका ख़राब होगा, पर आपको रिज़ल्ट बहुत अच्छा मिलेगा। दोस्तों कैसी लगी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें।